दोस्तों आज हमने स्टार्टर रिपेयर किया है। टेमको का है, सिंगल फेज का स्टार्टर है, 3 HP। तो अब हम इसको सीरीज टेस्ट करते हैं। तो हमने कंप्लीट इसकी रिपेयरिंग कर दी। न्यू स्टार्टर था, होल्डर नहीं हो रहा था, तो हमने इसकी रिपेयरिंग की है। तो दोस्तों हमने अब सीरीज में लगा दिया है और अब चेक करते हैं। चलाएं, चल रहा है। तो देखिए दोस्तों कितना वोल्टेज पे चल रहा है। वोल्टेज चेक करते हैं। ये देखिए दोस्तों 250 वोल्टेज पे चल रहा है। और इधर ये ऑफ का है, ये ऑन का है, ये ऑफ का है, ये ऑन का है, चल रहा है कंप्लीट। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।